हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एजुकेशन चैनल नरेंद्र में। तो दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं बीमारी और दवा का नाम। कौन सी बीमारी में कौन सी दवा लेनी चाहिए, पर दवाई हमेशा डॉक्टर की सलाह से लेना चाहिए। बुखार में हमेशा पैरासीटामोल गोली लेना चाहिए। सिर में दर्द हो तो हमको हमेशा क्रोसिन नाम की एक गोली होती है, उसको लेना चाहिए। सर्दी जुकाम हो तो उसके लिए सिटीजिन गोली लेना चाहिए। पेट में दर्द हो तो हमें डाइजिन नाम की एक गोली आती है, उसको लेना चाहिए। खांसी हो, खांसी में हमें हमेशा बेनाड्रिल लेना चाहिए। एसिडिटी में हमेशा जेलुसिल लेना चाहिए। उल्टी हो तो हमको हमेशा ORS लेना चाहिए, जो नॉर्मली मिल जाता है हर जगह। दस्त होने पर हमको हमेशा डोमोपेरिडोन लेना चाहिए। शरीर के दर्द में हमेशा वूफ्रेन नाम की गोली लेना चाहिए। इन्फेक्शन होने पर हमें हमेशा अमॉक्सिसिलिन गोली लेना चाहिए। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी जानकारी के लिए।